बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बारिशें अभी ख़त्म नहीं हुईं। आने वाले मज़ीद 24 से 48 और 72 घंटों के दौरान आज रात से 27, 28 और 29 अगस्त तक मुल्क के ज़्यादातर बालाई, शिमाली और बाज़ वस्ती इलाकों में गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ मज़ीद बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा तूफ़ानी बारिश लाहौर में 75 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई। महकमे मौसमियात के मुताबिक आने वाले मज़ीद 48 से 72 घंटों के दौरान भी कश्मीर के बल्तिस्तान, पिशावर, दीर, चित्राल, मानसहरा, एबटाबाद, कोहाट, करक, मरदान, सबाबी, हरीपुर, बनू, डेरा इस्माइल खान समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में, शिमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में और ख़ास तौर पर लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, जेहलम, अटक, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला गुजरात, हाफसाबाद, मंडी बहाउद्दीन, खोशाब, मियांवाली, झंग, चनियोट, सरगोदा, लिया, बकर, फैसलाबाद डिवीजन समेत बालाई और वस्ती पंजाब के ज़्यादातर इस्ला में, जबकि मुल्तान, साहिवाल, मियाँ चनू, टोबा टेक सिंह, कमालिया, पाकपतन, ओकाड़ा और डीजी खान डिवीजन समेत वस्ती और जुनूब मगरबी पंजाब के दीगर बाज़ इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ मज़ीद बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार और तूफ़ानी बारिश का इम्कान भी है। बारिश का ज़्यादा फोकस बालाई, वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के शुमाली इलाकों की तरफ रहेगा। जनूबी पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान समेत मुल्क के दीगर ज़्यादातर इलाकों में फ़िलहाल बारिश का इम्कान नहीं। मौसम बदस्तूर खुश्क होगा, ताहम आने वाले 5 से 6 रोज़ के दौरान मुल्क भर में हब्स और गर्मी की शिद्दत में ज़बरदस्त कमी रहेगी।